नंबर 1, आप क्या जानते हो, अगर सुबह सुबह कॉलेज या तो ऑफिस जाने में आपका लेट हो जाता है और आप बिना खा के चले जाते हो, तो एक केला खा के जाइए, क्योंकि केला खाने से इंस्टेंट एनर्जी मिलता है। मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस। नंबर 2, आप क्या जानते हैं, अफ्रीका एकमात्र ऐसा देश है जो अपनी उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध और पूर्वी पश्चिमी गोलार्ध पर अपनी सीमा साझा करती है। नंबर 3, आप क्या जानते हैं, खतरनाक रसल वाइपर प्रजाति के सांप अंडों की जगह अपनी बच्चे देते हैं। मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस।